वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज फिर एक ब्लॉग के साथ आ गए। जय सेवा जय बड़देव। और बताइए आप लोग कैसे हैं। तो हम आज आप लोग को एक चीज़ दिखाने वाले थे और एक चीज़ दिखाएंगे जो कि टनल में दिखाएंगे टनल के अंदर काम कैसे होता है। और यहाँ एक मशीन लोड हो रहा था हाईवे में, जो क्रेन से लोड हो रहा था। बहुत बारीक, बहुत अच्छा और बहुत शानदार से लोड हो रहा था। तो देख के बहुत अच्छा लगा। तो हमारा यूट्यूब पे चैनल, तो हमने सोचा भाई लोग कुछ दिखा दें। और भाई लोग आपका प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। हम लोग क्या है कि अभी छोटे यूट्यूबर हैं और जो काफ़ी मेहनत गाइस भी करना पड़ता है वीडियो एडिटिंग करने में। तो ये कोई छोटी मोटी बड़ी बात नहीं है। और वीडियो बनाने में भी टाइम लगता है, एडिट करने में टाइम लगता है। आप लोग समझ सकते हैं, जो एक यूट्यूबर भाई है वही समझ सकता है। और जो हमारे भाई लोग हैं वो सपोर्ट और प्यार बनाए रखिए और सपोर्ट बनाइए। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो चैनल ग्रो करवाइए। और अभी नए चैनल है तो गाइस थोड़ा प्रॉब्लम होता ही रहेगा। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। चलिए गाइस का फाइनली आपको दिखाते हैं। तो गाइस जैसे देख सकते हैं ये हाईवा और ये क्या बोल रहे हैं आपका क्रेन मशीन है। तो इसी में हाईवा में लोड होने वाला है। और ये जो कंक्रीट मशीन है अच्छे से दिख नहीं रहा होगा, तो ये जो कंक्रीट मशीन है इसको ऊपर भी ले लिए और हाईवा पीछे आने वाला है। पीछे लगा के यहीं से लोड होगा, देख सकते हैं। और काफ़ी हाइट में है। तो जो हमारे भाई लोग हैं तो हाईवा यहीं से आप पीछे आएगा। तो अभी वेट करते हैं थोड़ी देर बाद। और देख सकते हैं गाड़ी लग रहा है। तो इस मशीन को, कंक्रीट मशीन को, इसको इस पे रखना है। तो देख सकते हैं। और जाने दीजिए, आने दीजिए। हो गया हो गया हो गया हो गया। और ट्रेन बताइए कौन सा ट्रेन है, आप लोग बताइए। ट्रेन सर्विस है। और ये भाई ऑपरेटर में जाके चढ़ेंगे मशीन में। अरे भाई साहब जाओ चढ़ो। और इसको ऊपर लेंगे, ऊपर से थोड़ा फिर उसमें रखेंगे टाली में। तो बने रहिए ब्लॉग में, दिखाते हैं काफ़ी मज़े और इंटरेस्टिंग। जो भाई लोग इस तरह की चीज़ मतलब जो जहाँ से देख रहे हैं ना देखेंगे देखेंगे। और अच्छा वीडियो लगे तो लाइक कमेंट करिए और चैनल बनाए। तो हमारे कुछ लेबर भाई लोग इसमें घुस चुके हैं, देख सकते हैं। तो अब फाइनली लोड होने की बारी आ गया है। तो यहीं से लोड होगा। बना रहा हूँ, टेंशन न लो। तो गाइस देख सकते हैं धीरे धीरे लोड हो रहा है। और ड्राइवर भाई बोल रहे हैं हमारे वीडियो बनाओ, तो उनका बोल रहा है बना रहा हूँ, तो उन्हीं को फेमस कर रहा हूँ। मैं तो फेमस हो नहीं रहा हूँ, गाइस सोच रहा हूँ गाइस जो फेमस हो उसको फेमस करें। तो देख सकते हैं तो फाइनली लोड हो रहा है धीरे धीरे। और काम जो है तराने से करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा जल्दबाजी से काम होता है ख़राब। और हो रहा लोड देख सकते हैं। और ये बोल रहा है ड्राइवर का वीडियो ऑपरेटर का ये बनाएगा, मेरे को बोल रहा है मैं बनाऊंगा नहीं किसी का वीडियो, और अपना वीडियो बनाएंगे। और गाइस मेरा कैमरा सही नहीं है तो ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं आता है। तो फिलहाल यार आप लोग का प्यार और सपोर्ट बने रहेगा तो हो जाएगा, क्योंकि थोड़ी मजबूरी प्रॉब्लम आता रहता है। तो गाइस चलिए इसी के साथ में बने रहे ब्लॉग में। और देख सकते हैं काफ़ी हाइट हो गया। और उधर थोड़ा ऊपर बचा नहीं, टच भी होगा तो उसे ज़्यादा हाइट नहीं जाएगा, क्योंकि ज़्यादा ऊपर नहीं चाहेंगे, क्योंकि ज़्यादा हाइट की वजह से ऊपर में टच हो सकता है। और गाइस क्या बता दें, थोड़ा ज़्यादा साउंड भी आ रहा होगा तो आप लोग समझ सकते हैं कि समझने की प्रयास करें। और हमारे ब्लॉग में ऐसे ही
बने रहिए। और हम ऐसे ही कुछ ना कुछ ब्लॉग लेके आते रहते हैं। तो थोड़ा और पीछे हल्का तो बता रहे हैं उनको कैसे लोड करना, थोड़ा मीडियम उसको बीच में। जो आप ये सरिया देख रहे हैं गाइस, यहाँ पे जो ये सरिया इन दोनों के सेंटर में उसको रखना है, क्योंकि हाईवे में जाएगा तो इधर उधर डाउन ना हो जाए, तो इसीलिए। तो जो एक और भाई इधर में वीडियो बना देख सकते हैं, लोड हो रहा है और लग तो रहा है अच्छे से लोड हो रहा है, देख सकते हैं। और मेरे हिसाब से जैसा देख सकते हैं लगता है शायद लोड भी हो गया है। और साउंड थोड़ा ज़्यादा आता है, माइक अभी नहीं है तो कुछ दिक्कत हो जाता है। तो देखिए ऊपर चढ़ जा, ऊपर डाउन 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 करिए। तो धीरे धीरे देख सकते हैं डाउन होता रहा है और डाउन हो गया है। तो फाइनली जाए ये लोड हो गया है, लोड हो गया है, देख सकते हैं। और इसको अब जाएगा ये दूसरे साइड पे। तो देखिए काफ़ी अच्छा है, लोड हो गया है और ये रहा फाइनली जो लोड हो गया। क्रेन पीछे जाएगा, तो बने रहिए, आगे कुछ और ब्लॉग में दिखाते रहेंगे। आज क्रेन तो अब जाएगी और जो बता दें हाईवा इधर लगेगा, इधर में तो बिल्डिंग होगा। जो पीछे लगा सामान लोड हुआ वो गिरे ना, इसीलिए पीछे लोड हो रहा है। पीछे मतलब वो होने वाला है, तो देख सकते हैं पीछे गाड़ी आ रहा है। और इनका जो ऑपरेटर है, क्रेन ऑपरेटर, वही चला रहे हैं हाईवा, क्योंकि भाई साहब ये ड्राइवर नहीं था। तो देख सकते हैं, तो यहीं पे लगेगा, बिल्डिंग वगैरह होगा और बिल्डिंग वगैरह होने के बाद लोड होके जाएगा। तो और गाइस ये बता दूं कि अभी निकलना है हम लोग को एडिट में खाना वगैरह लेने के लिए। तो अब तो और बताइए वीडियो कैसा है, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहेंगे। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिए। और देख सकते हैं लगा रहे हैं, तो बीच सेंटर में लगाएंगे, यहाँ पे सेंटर में। तो बीचों बीच में रहेगा तो बिल्डिंग करने में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बिल्डिंग वायर भी छोटा है, तो बिल्डिंग करने के लिए तो गाड़ी इसीलिए पीछे लेंगे, क्योंकि सीधाई में रहेगा तो अच्छा रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो चलिए देखते हैं। और हो गया। तो फाइनली लग गया है गाड़ी, देख सकते हैं। और अब होगा बिल्डिंग है वैसे। और वो ऑपरेटर जो हैं, तो ऑपरेटर अपना मशीन लेके जाएंगे। तो उनका मशीन ये रहा है, तो मशीन इनका कुछ इस तरह रहा है। तो जो भाई कांटेक्ट करना, जिसको ज़रूरत ब्रेक क्रेन सर्विस, तो ज़रूर कांटेक्ट करें। और ये रहे हमारा ऑपरेटर भाई, तो इनको देख सकते हैं, ये हैं ऑपरेटर, ये जो क्रेन का। और भाई से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कर दें और एक लाइक कर दें और प्यारा सा कमेंट कर दें। और जो बताए थे बिल्डिंग होने वाला था, होगा नहीं, बिल्डर अभी नहीं है। तो हमारा जो हाईवा है, मतलब हमारा कंपनी का हाईवा, वो भी खड़ा है, क्रेन चला गया है। और हाईवा भी ये देख सकते हैं लगा हुआ है। तो बिल्डर अभी नहीं है, तो नहीं होगा गाइज। तो देख सकते हैं। तो गाइज अगर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखना हो तो एक लाइक कर दीजिए यार भाई, एक लाइक, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और एक लाइक और सब्सक्राइब करने में भाई लोग आपके ज़्यादा क्या कर दीजिए। तो ऐसे ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग ब्लॉग लेके आते रहेंगे।